हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप देख रहे हैं मासूम कोको यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि सब दोस्त ठीक होंगे। ये सीडी मोटरसाइकिल है, इसका फ्रेम टूट चुका है। इसको रिपेयर करने का तरीका बता रहा हूँ, किसी को भी पता भी ना चले। अभी इसको ग्राइंडर के साथ थोड़ा हल्का हल्का कड़ा कर रहा हूँ, ताकि वेल्डिंग जो है अंदर ही चला जाए, मजबूत हो जाए। फिर जो है ना, इसके ऊपर पुटीन लगाएंगे। इसके बाद स्प्रे। आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल के साथ दिखाऊंगा काम कैसे हो रहा है। ये सीडी मोटरसाइकिल है, तकरीबन 2015 मॉडल है, सुपर स्टार है। अभी थोड़ा थोड़ा कड़ा कर रहा हूँ। हमारे चैनल पे नया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर भी ज़रूर करें दोस्तों के साथ। अभी जो है ना, वेल्डिंग के पास जाना है, वेल्डिंग कर रहा हूँ। ये ग्राइंडर का काम जो है ये मुकम्मल हो गया। ये अभी वेल्डिंग हो गया। बहुत मजबूती से वेल्डिंग किया है, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसके बाद ग्राइंडर के साथ मार रहा हूँ, फिर जो है ना पुटीन वगैरह लगा रहा हूँ। अभी पुटीन लगाया है मैंने, अभी इसके ऊपर स्प्रे मार रहा हूँ। अभी एक जो भी बंदा खरीद लेगा ना, इसको भी पता नहीं चलेगा। कस्टमर जो लेके आया है उसको भी पता नहीं चलेगा, यार उस्ताद ये कैसे बनाया है।